ये लड़का चुपके से ढेर सारी बोतलों में एक टाके का पानी भर लेता है और उन बॉटल्स पर अपने ब्रांड का लोगो लगा देता है। लेकिन लड़का यह बात नहीं जानता था कि उसकी ये वाहियात हरकत एक सीसीटीवी में रिकॉर्ड हो चुकी थी। लड़का उन सभी बॉटल्स को लेकर एक किराना स्टोर पर आ जाता है और उन बॉटल्स को बेच देता है। लड़का उन बॉटल्स को बेचकर काफी खुश हो जाता है। अगले दिन उस स्टोर पर एक महिला आती है और उस बनी बोतल को खरीद लेती है और उस पानी को पीकर देखती है। महिला को उस पानी का टेस्ट कुछ खराब सा लग रहा था, लेकिन 10 रुपए के लिए कौन बोलेगा सोचकर वहाँ से चली जाती है। तभी उस स्टोर की मालकिन उस बोतल में भरे पानी को देखती, जो कि अब पूरी तरह से पीला हो चुका था। यह देखकर मालकिन को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तभी वह महिला फिर आकर उस बोतल की कंप्लेंट करने लगती है। तभी मालकिन अपने फोन में उस सीसीटीवी फुटेज को देख लेती है, जिससे उसको सारी बात पता चल जाती है। अगले दिन जब लड़का फिर से उन बॉटल्स को लाता है तो मालकिन उसे पुलिस के हवाले कर देती है।